आज जो मैं कविता आप लोगों के लिए पढ़ने जा रही हूँ, वो एक बहुत ही इमोशनल कविता है। उसका शीर्षक है माँ का झूठ। एक नए संदर्भ में पढ़ रही हूँ ये कविता। कहते हैं माँ कभी झूठ नहीं बोलती, पर उसकी चुप्पियाँ वो सच बयां कर जाती है जो दुनिया सुन ही नहीं पाती। हर रोज अपने भीतर कुछ न कुछ मारती है वो, अपने सपने, अपने शौक, अपनी ज़रूरतें। और फिर मुस्कुराकर कहती है, मुझे कुछ नहीं चाहिए बेटा, तुम खुश रहो। बताओ, इतना बड़ा झूठ कोई बोल सकता है क्या? जब तुम कहते हो माँ अब हमें स्पेस चाहिए, तो उसका दिल दरारों में बिखरता है। फिर भी मुस्कुराकर कहती है, हाँ बेटा ठीक है, बहू को भी थोड़ा सुकून चाहिए। और उस रात तुम्हारी बचपन की तस्वीरें अपने सिरहाने रखकर सो जाती है। उसके हर झूठ में एक दर्द छिपा है। वो हंसती है, पर उसकी हर हंसी में एक सिसकी छुपी रहती है। बताओ, है कोई माँ से बड़ा झूठा? अपने पोते पोतियों को गोद में उठाना चाहती है, उनकी हंसी किलकारी में तुम्हारा बचपन जीना चाहती है। और तुम कह देते हो माँ बच्चों की सोने का समय हो गया है, तो वो चुपचाप पीछे हट जाती है। तुम्हारे बच्चों को संस्कार सिखाना चाहती है, तो उसे टोक दिया जाता है, ये सब अब नहीं चलता मॉम प्लीज। चुप रह जाती है वो, पर उसके भीतर धीरे धीरे कुछ बुझता सा चला जाता है। कभी घर की लक्ष्मी कहलाने वाली माँ अब दीवार पर टंगी तस्वीर सी बन गई है। वो जिसकी बातें तुम्हारे लिए कितनी कीमती थी, जिसकी सीखें तुम्हारे लिए अनमोल थी, आज वही सब तुम्हें ओल्ड फैशन लगने लगा है। उसी माँ की नसीहतें तुम्हें बुरी लगती हैं, माँ का प्यार तुम्हें कंट्रोल करना लगता है। जब त्योहारों पर वो तुम्हारे लिए तोहफे और कपड़े लाती है, तो तुम लोग कह देते हो माँ ये सब आउटडेटेड है। तो किसियानी हंसी हंसकर कहती है, अरे बेटा ये तो मैंने ऐसे ही ले लिए थे। और फिर उन्हें एक अलमारी में बंद करके रख देती है, जहाँ वो हर त्योहार पर खोले तो जाते हैं, पर कभी इस्तेमाल नहीं होते, कभी पहने नहीं जाते। जब तुम्हारा फ़ोन आता है, माँ इस बार हम दिवाली पर घर नहीं आ पाएंगे, तो वो कहती है, कोई बात नहीं बेटा, जैसी तुम्हारी मर्जी। और फिर दहलीज की हर आहट पर चौंक जाती है, और फिर लौट आती है उसी सन्नाटे में जहाँ अब उसकी आवाज़ें सिर्फ दीवारें सुनती हैं। क्या तुम्हें पता है, वो अब भी तुम्हारी पसंद के बेसन के लड्डू बनाती है और मोहल्ले में बच्चों को खिला देती है। कहती है ये भी तो मेरे बच्चे ही हैं। जब तुम कहते हो माँ जमाना बदल गया, अब सब ये पुरानी बातें छोड़ दो, तो वो चुप रह जाती है। वो जो कभी तुम्हारे लिए दुनिया से झगड़ पड़ती थी, आज तुम्हारी बातों से बहस करने तक की हिम्मत नहीं रखती है। तुम्हारे भेजे हुए व्हाट्सएप के फोटो खोलती है वो रोज, सबको दिखाती है, देखो मेरे पोते पोतियां कितने प्यारे हैं। पर उसकी कांपती आवाज, उसकी भीगे पलकें किसी स्टेटस में नजर नहीं आती। एक दिन वो आवाज भी चुप हो जाएगी, जिस दिन माँ की आवाज सुनाई नहीं देगी ना, बेटा ठीक हो, सर्दी बढ़ रही है, गर्म कपड़े पहन लेना। उस दिन घर का शोर भी तुम्हें बेजान लगने लगेगा। वो जो माँ की नसीहतें तुम्हें हर दिन की हिदायतें लगती थी, वही सबसे ज़्यादा याद आएंगी, वही तुम्हारी यादों का सहारा बन जाएंगी। तुम माँ की पुरानी चप्पलें, उसके पसंदीदा कुशन, उसके कपड़ों में उसकी खुशबू ढूंढोगे, उसके चश्मे का डिब्बा, वो कपड़ा जो तुमने कभी पहना ही नहीं, वो सब एक टूटे हुए हिस्से की तरह बन जाएगा। तुम रोओगे, पर तुम्हारी आंखें पोंछने वाला माँ का जाना पहचाना पल्लू नहीं मिलेगा। उस दिन तुम्हारे भीतर चुपचाप कुछ टूट सा जाएगा, कुछ ऐसा जो कोई और भर नहीं सकेगा। और शायद वो अधूरापन तुम्हारी जिंदगी का एक हिस्सा बन जाएगा। तुम्हारी सारी व्यस्तताएं, सारी मीटिंग्स, सारे इम्पोर्टेंट काम सब अफसोस बन जाएंगे। उसके भेजे हुए शुभकामनाओं वाले मैसेज जो कभी तुमने अधूरे पढ़े होंगे, अब पूरा पढ़ोगे बार बार, और तब समझ पाओगे
कि माँ का हर झूठ, हर चुप्पी, हर मैं ठीक हूँ मैं, कितना अमूल्य और पवित्र सच था जो उसने तुम्हारे लिए छुपाया था। माँ का हर झूठ एक दुआ, एक ढाल थी जो तुम्हें हर सच्चाई की चोट से बचाती रही। अब सोचो, माँ क्या सच में झूठ बोलती है, या माँ का झूठ ही वो सच्चाई है जिस पर पूरा जीवन टिका है। माँ का हर झूठ एक ऐसा कंबल है जिसमें सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी खुशियों की गर्माहट बुनी जाती है, जो तुम्हें हर तूफान में ढाल बनकर बचाती है। ममता का वो अनकहा सच जिसे समझने में पूरी जिंदगी लग जाती है। माँ का झूठ एक अमर कहानी, एक अदृश्य छाया, एक ऐसा प्रेम जो कभी हार नहीं मानता, और एक ऐसा छल जिसे ईश्वर भी प्रेम की परिभाषा मानता है। तो ये कविता कैसी लगी बताइएगा, थोड़ा इमोशनल होगी पर ये शब्द ही ऐसा है। और पसंद आई हो तो कमेंट कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आखिर में अंग्रेजी में बोलना चाहूँगी कि टेक केयर ऑफ़ योर मदर, यू विल नेवर गेट अनदर। थैंक यू।